नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल रेलवे नगर में। दोस्तों, आप सभी ने कभी न कभी ट्रेन में यात्रा ज़रूर की होगी और अपनी यात्रा के दौरान आपके मन में भी एक सवाल ज़रूर उठा होगा कि कई बार बिजली चली जाती है, फिर भी ट्रेन नहीं रुकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि रेलवे को बिजली सीधे पावर ग्रिड से मिलती है, इसलिए कभी रेलवे की बिजली जाती ही नहीं है। दोस्तों, ग्रिड की आपूर्ति पावर प्लांट से की जाती है, जहाँ से इसे सब स्टेशनों को भेजा जाता है। दोस्तों, यही कारण है कि सभी बिजली स्टेशन रेलवे स्टेशन के आसपास ही नज़र आते हैं। तो दोस्तों, आई होप आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी और पसंद आई होगी। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी जानकारी पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, ऐसी रोचक जानकारी आपको मैं अब लगातार देता रहूँगा, तो बने रहिए हमारे साथ।